हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। जो ये नोटिफिकेशन है वो HPSSC हमीरपुर की तरफ से है। इसमें जो JOA-IT पोस्ट कोड 817 है, जिसमें जो कैंडिडेट्स विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स जो हैं, मतलब PWD कैंडिडेट्स जिन्हें बोलते हैं, उनके जो टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल है वो आज HPSSC ने डिक्लेयर कर दिया है। और इनमें की जो टाइपिंग टेस्ट है वो 22 जून 2022 को 10 AM कंप्यूटर लैब HPSSC हमीरपुर में होगी। इसमें जो टोटल कैंडिडेट्स हैं वो 19 हैं, जिनका नाम है दनेश्वर सिंह, आशीष चौधरी, अंकु कुमार, मंगत राम, राजेश कुमार, राजेंद्र कुमार, खेमराज ठाकुर, पीताम्बर शर्मा, आशीष कुमार, नीतीश कुमार, तरुण कुमार, राहुल, अतुल भाटिया, नितिन, ज्योति नेगी, अरुण कुमार, कपिल, हिमानी और राहुल। टोटल जो है 19 कैंडिडेट्स हैं। थैंक यू।